हाय फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक्टिवा 5G आया है और इस 5G का जो है मैंने इसका क्लच ओपन किया है। और क्लच ओपन क्यों किया मैं भी ये बतला दे रहा हूँ आपको कि इसमें बहुत ही ज़्यादा साउंड कर रहा था, खट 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 क्लच से साउंड बहुत ही ज़्यादा आ रहा था। तो इसका जो रोलर्स वगैरह आप लोग दे रहे हैं बुरी तरीके से रोलर्स भी कट गया। और इसका जो बेल्ट है, कस्टमर बोल रहे कि मैंने ये बेल्ट न्यू डलाया है। तो देखिए बेल्ट का तो कंडीशन बिल्कुल सही है, ऊपर से भी आप देख रहे कंडीशन बिल्कुल बेल्ट का सही है। मगर ये यहाँ से जो ये सिलाई ओपन हुआ, ये सिलाई क्यों ओपन हो गया वो इसका रीज़न भी मैं आपको दिखला रहा हूँ। तो इसका रीज़न जो होता है, दो रीज़न ज़्यादातर होता है। पहला चीज़, अगर ये पुल्ली भी ख़राब रहेगा, पुल्ली में अगर प्ले रहेगा तब भी क्लच बेल्ट बार बार टूटता है और ख़राब क्लच बेल्ट हो जाता है। तो मैंने ये पुल्ली भी चेक किया, ये पुल्ली में कोई भी दिक्कत नहीं है, ये पुल्ली सही है। इसका जो मुझे प्रॉब्लम दिखा फ्रेंड्स, ये हमारा वेरिएटर है, इसमें प्रॉब्लम दिखा। आप ये बूस्ट देख रहे हैं कितना ज़्यादा प्ले है। अगर ये प्ले होगा तो हमारा बेल्ट बार बार टूटेगा ही टूटेगा, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए। तो इसके लिए हम लोग को ये जो हमारा फेस ड्राइव होता है, ये चीज़ हमको नया इंस्टॉल करना पड़ेगा, तब जाके हमारा प्रॉब्लम का सल्यूशन मिलेगा। तो ये हम लोग जो क्लच है इसका बेल्ट भी हम लोग न्यू इंस्टॉल करेंगे, बाकी कस्टमर से बातचीत करेंगे। फिर ये जो फेस ड्राइव तो हमको नया डालना ही पड़ेगा हर हाल में। और ये जो हमारा क्लच पुली है, इसको ओपन करके बढ़िया तरीके से क्लीन करेंगे, तब जाके जो हमारा साउंड वगैरह है बिल्कुल बढ़िया हो जाएगा। और आप लोग को एक चीज़ मैं और दिखला रहा हूँ, यहाँ पर देखिए इसमें जो ये रबड़ होता है, देखिए दो तरीके रबड़ डाला है। देखिए रबड़ कैसे कैसे रबड़ डाला है, तो ये गलत चीज़ है। तो इसमें हम लोग जो ये ब्लैक वाला रबड़ होता है वो रबड़ तीनों यही डालेंगे, क्योंकि ये अलग है, ये रबड़ अलग है। तो ये चीज़ भी आपको ख्याल रखना। कोई मैकेनिक भाई ने लगता डाल दिया है, उनके पास रबड़ नहीं होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। छोटा सा वीडियो है मगर इसमें बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्पफुल होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। तो आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।